रेस्पिजोय डी सिरप एक कम्बिनेशन दवा होती है जो कि 3 दवाओं से मिलकर बनी होती है, जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को ड्राई कफ है, काफ़ी समय हो गया, उसको आराम नहीं लग रहा है, तो इस कंडीशन में रेस्पिजोय डी सिरप का इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ में एंटीबायोटिक टेबलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि अजिथ्रोमाइसिन 500 टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, गुडसेप टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, गुडसेप प्लस टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि हम बात करें इसकी कंपनी की, तो रेस्पिजोय डी सिरप को स्मार्ट लेबोरेटरी द्वारा बनाया जाता है। और यदि हम बात करें इसके प्राइस की, तो यह 2 वेरिएंट्स में अवेलेबल है। यदि हम बात करें 60 ml की, तो इसकी MRP 70 रुपये होती है, और 100 ml रेस्पिजोय डी सिरप आती है जिसकी MRP 100 रुपये होती है।